इस 14 जनरेशन i5 मिलेगा और 4060 के साथ में, जो कि लोएस्ट बजट है। क्या क्या कंपोनेंट्स हमने यूज किया वो बताने जा रहे हैं। 14400 इंटेल की तरफ से आने वाला i5 प्रोसेसर यूज किया। इसके अंदर मदरबोर्ड की जो बात करते हैं, B760 गेमिंग वाईफाई MSI का मदरबोर्ड किया यूज हमने। इसके अंदर रैम की जो बात करते हैं, टीम फोर्स की रैम 16GB 6000 mAh की रैम यूज किया हमने। इसके अंदर में ग्राफिक्स कार्ड जो बात करते हैं 4060 8GB ग्राफिक्स कार्ड यूज किया हमने। 1TB Gen 4 SSD हमने यूज किया। साथ में ही ये 4 पंखे वाले कैबिनेट हमने यूज किया। और इसके अंदर जो हमने पावर सप्लाई यूज किया 650 गीगाबाइट का पावर सप्लाई यूज किया। और मात्र इसका जो प्राइस होने वाला 62,514 जनरल। इस टाइप का पीसी, तो स्क्रीन पे आपको नंबर दिखे, वहां से आप ऑर्डर कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, बुकिंग कर सकते हैं आप।